नमस्ते दोस्तों, आप देख रहे हैं जेआर मोबाइल रिपेयरिंग चैनल। देखिए दोस्तों, आज हमारे पास सैमसंग का एक मोबाइल है और इसका मॉडल नंबर है सैमसंग B110E। और इस मोबाइल में माइक का प्रॉब्लम है दोस्तों। कस्टमर ने इसका माइक चेंज करवाया था और माइक चेंज करवाने के बाद इसमें सरसराहट की आवाज़ आ रही है। और कस्टमर का कहना है कि जब सामने वाले मोबाइल में कॉल करते हैं तो सामने वाले को सिर्फ सरसराहट की आवाज़ सुनाई देती है और हमारी आवाज़ सुनाई नहीं देती। तो दोस्तों, वीडियो पूरा ज़रूर देखिए। ये जो प्रॉब्लम है वो सैमसंग के हर कीपैड मोबाइल में होता है माइक चेंज करवाने के बाद। तो मैं आपको इस मोबाइल से दूसरे मोबाइल जो मैंने आपको दिखाया उसमें कॉल करके एक बार चेक करवा देता हूँ कि माइक चेंज करवाने के बाद इस मोबाइल में किस तरह की प्रॉब्लम आ रही है। तो दोस्तों, वीडियो पूरा ज़रूर देखिए। अगर आप वीडियो पूरा देखते हैं तो सैमसंग के कीपैड मोबाइल में जो माइक चेंज करवाने के बाद प्रॉब्लम आता है सरसराहट की आवाज़ का, वो प्रॉब्लम्स आप ये वीडियो देख के सॉल्व कर पाएंगे। तो वीडियो पूरा ज़रूर देखिए दोस्तों। तो मैं पहले एक कॉल लगा देता हूँ दूसरे मोबाइल में और मैं बाद में आपको आवाज़ सुनाता हूँ कि किस तरह की आवाज़ आ रही है। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा कॉल लग चुका है। ये देखिए, तो मैं कॉल उठा लेता हूँ पहले। तो ये देखिए, मैं इसका कॉल उठा लेता हूँ और आपको आवाज़ सुनाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने कॉल उठा लिया है और ये मैंने डाल दिया है। तो आपको सुनाई दे रहा होगा दोस्तों। सुनिए दोस्तों, ये आवाज़ माइक चेंज करवाने के बाद आ रही है। देखिए, जो आपने सुनी सिर्फ यही आवाज़ आ रही है दोस्तों। ये माइक चेंज कराने के बाद ये प्रॉब्लम हुआ है और कस्टमर ये हमारे पास मोबाइल लेके आया है। तो आज हम इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, मैं फटाफट मोबाइल को ओपन कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि इसमें किस वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो दोस्तों, वीडियो पूरा ज़रूर देखिए और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए दोस्तों। और उसके साइड में जो बेल का आइकन दिख रहा है उसे दबा के नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिए, जिससे हमारे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने मोबाइल को ओपन कर लिया है और मैं आपको दिखा देता हूँ नज़दीक से। तो ये देखिए दोस्तों, कस्टमर ने इसका माइक चेंज करवाया है। तो ये शॉप वाले ने इसमें यूनिवर्सल माइक लगाया है। तो इसमें यूनिवर्सल माइक काम करता है दोस्तों, लेकिन यूनिवर्सल माइक भी दो टाइप के आते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये जो माइक है जिसमें से सरसराहट की आवाज़ आ रही है, तो ये माइक लो क्वालिटी का होगा दोस्तों। ये माइक चाइनीज़ मॉडल में तो काम करता है, लेकिन सैमसंग के कीपैड मोबाइल में ये माइक काम नहीं करता दोस्तों। इसमें जो अच्छा वाला माइक होता है वो माइक लगाएंगे तो इसमें वर्क करेगा। तो कई वीडियो में देखा होगा आपने कि यहाँ पर ये जो दो कोयल है उसको निकाल कर शॉर्ट करने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है, लेकिन ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता दोस्तों। तो ये जो माइक के पॉइंट है वो माइक के पॉइंट इन कोयलों से होके हमारे मदरबोर्ड में जाते हैं दोस्तों। और अगर इन कोयल को शॉर्ट करेंगे तो हमारा वोल्टेज फिल्टर नहीं होगा और हमारा माइक का प्रॉब्लम सॉल्व वैसे भी नहीं होगा। इसके लिए इसमें एक अच्छा वाला माइक लगाना ज़रूरी होता है दोस्तों। तो दोस्तों, ये इस माइक की वजह से ही प्रॉब्लम है। मैं आपको प्रैक्टिकली चेक करके भी दिखाऊंगा आवाज़ सुनाकर इस वीडियो में। तो वीडियो पूरा ज़रूर देखिए दोस्तों। तो ये जो यूनिवर्सल माइक है ये अगर हम दूसरे चाइनीज़ फ़ोन में लगाएंगे तो ये वर्क करेगा, लेकिन सैमसंग के मॉडल में ये वर्क नहीं करता दोस्तों।
तो एक हमारे पास स्क्रैप बोर्ड पड़ा है सैमसंग का, ये देखिए। तो इसका माइक हम इसमें लगाकर एक बार आपको चेक करके दिखाते हैं कि ये सही से वर्क कर रहा है या नहीं। तो जो कंपोनेंट लगे हैं, जो कोयल लगे हैं, उनको निकाल के शॉर्ट करने से भी कोई फ़ायदा नहीं होगा दोस्तों। आपको इसमें ओरिजिनल माइक लगाना होगा। मैं आपको एक बार लगाकर चेक करके भी दिखाऊंगा दोस्तों, तो वीडियो पूरा ज़रूर देखिए। आप यहाँ से वीडियो स्किप मत कर देना। माइक की लाइन कहाँ कहाँ तक जाती है वो मैं सब आपको चेक करके दिखाऊंगा इस वीडियो में। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो पूरा ज़रूर देखिए। तो ये देखिए, मैंने यूनिवर्सल माइक निकाल दिया है और अब एक बार मैं खुद चेक कर लेता हूँ कि उसकी सारी लाइन सही है या नहीं। तो ये देखिए दोस्तों, हम पहले वो कोयल है उस पर चेक करते हैं। तो ये देखिए, ये बीप आ रही है, यानी हमारी लाइन सही है कोयल तक। और अब यहाँ ऊपर भी चेक कर लेते हैं कि ऊपर तक हमारी लाइन सही है या नहीं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर भी बीप आ रही है, यानी ये ऊपर तक भी हमारी लाइन सही है। हमारी लाइन तो सही है, वो पहले ही चेक हो गया था दोस्तों, क्योंकि हमारे इस मोबाइल से दूसरे मोबाइल में सरसराहट की आवाज़ जा रही थी। इसका मतलब है कि हमारी लाइन तो सही ही वर्क कर रही है, लाइन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये देखिए, मैं आपको लाइन इसकी दिखा देता हूँ। तो यहाँ से इन कोयलों पर आती है दोस्तों, ये आपको जो कोयल दिख रही है इन पर, और यहाँ से फ़िल्टर होने के बाद ये मदरबोर्ड के इस हिस्से में आती है, यहाँ ऊपर की साइड पर। ये देखिए, ये जो कंपोनेंट लगे हैं इस पर, तो ये पहली वाली कोयल है, इसके इस तरफ आती है, और ये दूसरी वाली कोयल की सप्लाई इस पॉइंट के इस तरफ आती है। मैंने आपको दिखा दिया है, आपको ये चेक कर लेना है दोस्तों। अगर सरसराहट की आवाज़ आ रही है तो आपकी लाइन में कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, आपने जो यूनिवर्सल माइक लगाया है उसी में ही प्रॉब्लम होगा दोस्तों। तो पहले आपको इसमें अच्छी क्वालिटी का यूनिवर्सल माइक लगाकर चेक करना है दोस्तों। और अगर आपके पास अच्छी क्वालिटी का यूनिवर्सल माइक नहीं है तो आप किसी स्क्रैप बोर्ड से सैमसंग का ओरिजिनल माइक लगाकर एक बार चेक कर सकते हैं। आपका प्रॉब्लम सॉल्व 100% हो ही जाएगा दोस्तों। मैं इस वीडियो में देखिए, मैंने माइक लगा दिया है और मैं आपको चेक करके भी दिखाऊंगा दोस्तों, तो वीडियो पूरा ज़रूर देखिए। तो ये देखिए, हमने माइक को लगा दिया है। अब मोबाइल को फिट कर देते हैं और इसके जो स्क्रू है उसको भी लगा देते हैं, और उसमें मैंने सिम लगा दिया है और अब मोबाइल ऑन हो रहा है। तो ये देखिए, मोबाइल ऑन हो चुका है। तो अब हम इस मोबाइल से उस मोबाइल में कॉल लगा देते हैं और फिर आपको आवाज़ भी चेक करके दिखाते हैं कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं। तो अब मैं कॉल लगा देता हूँ इसमें। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा कॉल लग चुका है, ये देखिए आपको दिख रहा होगा। तो ये मैंने कॉल उठा लिया है और मैं अब आपको नज़दीक से आवाज़ चेक करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए, हेलो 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 ये देखिए दोस्तों, हेलो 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 ये देखिए हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है, ये सही से वर्क कर रहा है। इसका मतलब ये है दोस्तों कि इसमें जो शॉप वाले ने जो माइक लगाया था यूनिवर्सल, वो माइक लो क्वालिटी का था, इसलिए वो वर्क नहीं कर रहा था दोस्तों। तो इसमें अच्छी क्वालिटी का यूनिवर्सल माइक भी आता है दोस्तों, अगर आप वो लगाएंगे तो वो 100% वर्क करेगा। और अगर फिर भी नहीं करता तो आप किसी स्क्रैप बोर्ड से इसमें ओरिजिनल सैमसंग का माइक निकाल के लगा सकते हैं। तो ये देखिए, ये किसी चाइनीज़ फ़ोन में हम लगाएंगे दोस्तों ये माइक तो काम करेगा, लेकिन इस मॉडल में ये माइक काम नहीं करेगा। किसी भी सैमसंग के कीपैड मोबाइल में ये यूनिवर्सल माइक काम नहीं करेगा दोस्तों, सरसराहट की आवाज़ ही आएगी।
तो ये इस माइक की वजह से ही प्रॉब्लम था दोस्तों इस मोबाइल में। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।